تو جو عنوان ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیوں پیدا کیا. تھوڑا سا آپ لوگوں سے سنتے ہیں کہ کیوں اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا ہوگا. جی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے ماشاء اللہ. جی کوئی اور سب کوئی اور جواب؟ اپنی آخرت اچھی کرنے. اپنی آخرت بنانے کے لیے. جی اور بولیے بھائی, کوئی سزا نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ارے کیسا غلط جواب دیا, بلکہ یہاں پتھر اٹھا کے پھینکنے والے نہیں ہیں بلکہ علم حاصل کرنے. علم حاصل کرنے کے. جی اور کوئی, اور کوئی جواب؟ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کے لیے. اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے. ماشاء اللہ. اگر میں کو یہی سوال کو ایک حیدرآبادی سے کرتا اور بیچارے کو دین کی نالج نہیں ہے تو انہیں بولتا تھا اللہ میں اس لیے بنائے, وہ بھی مسلمان اس لیے بنائے, آئے اچھا پڑھے اچھا کمائے اچھا ولیمہ کرے کھائے پیے چل دیے, تو ہو سکتا کہ یہ جواب ہوتا. لیکن کیا یہ جواب صحیح ہے؟ آئے کھائے پیے چل دیے. ارے یہ تو جو ہے کوئی ایک جانور سے بھی جو ہے ہم ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ بس آیا کھائے پیے چل دیے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے, کیا آپ بتا سکتے دنیا میں کوئی ایک چیز بھی ایسی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بیکار میں پیدا کی ہے؟ ایک چیز کی طرف آپ جو ہے اشارہ کر دیجیے, بولیے یہ تو اللہ نے بالکل ویسٹ پیدا کرے, نہیں بنانا تھا. ایک چیز بتا دیجیے, صرف ایک چیز. نہیں بتا سکتے ہم, اس لیے کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بے مقصد پیدا کیا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایک جواب کہا, وما خلقنا السماء والارض وما بینهما لاعبین, کہ اور ہم نے نہیں پیدا کیا زمین اور آسمان اور اس کے جتنی بیچ میں جتنی چیزیں ہیں کھیل کے لیے. اللہ تعالیٰ نے کھیل کود کے لیے نہیں بنایا. آپ کہیں پہ دیکھتے ہیں ایک مداری آتا, آگے کیا کرتا, ہاتھ میں ایک ڈمرو رہتا, لیتا بجاتا کرتا, پبلک جمع ہوتی کرتا, وہاں دکھاتا یہ کرتا, رستہ چل دیتا. کئی کو تھے بھائی آپ کیا کرنا تھا, نہیں بھائی ٹائم پاس کو آیا تھا, بجا دیا بتا دیا چلے گیا. تو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ کوئی کھیل کے لیے کیا کرے, تھوڑے مسلمانوں کو ممبرا میں پیدا کر دیے, تھوڑے مسلمانوں کو حیدرآباد میں پیدا کر دیے. حیدرآباد کے مسلمان آپ زیادہ ڈشاں بنا کے ولی میں کھا رہے ہیں, ممبرا والے جو ہے تھوڑے وڑا پاؤ کھا لے رہے ہیں اور دنیا سے چلے جا رہے ہیں. کیا خالی اتنے مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ اگر بناتا ہم کو تو کوئی خاص مقصد نہیں تھا, ایسا تو مقصد نہیں. اسی لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جواب پہ کہا, افا حسب تم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا تم سمجھتے ہو کہ بس اللہ تعالیٰ نے تمہیں بس ایسے ہی پیدا کر دیا ہے اور تم کو ہماری طرف واپس پلٹ کے آنا نہیں ہے؟ آپ دیکھیے اگر ہم گھر میں سے نکلے, اب ممبرا میں نکل کے خوب شرارت ادا کر رہے ہیں, اس کو ستا رہے ہیں, تو محلے والے بولتے ہیں اچھا رات میں تمہارے ابا نہیں آتے کیا, جب دیکھ لو. تو ہم کیا کرتے, وہ ابا کے ڈر سے وہ گھر کو واپس جا کے جو ہے پھر نہ صرف کان موڑنا بلکہ فائٹا بڑھتے, بلکہ کیا کرتے ہم جو ہے ڈر کے مارے کام نہ کو میں شرارت کروں گا, کوئی غلطی کروں گا مارا پڑنے والے, اس لیے جو ہے ہم کیا کرتے سیدھے رہتے شریف بن کے رہتے. کیوں رہتے, وہ واپس گھر کو جا کے مارا کھانا نہیں ہے. ویسے ہی سوچئے, ہو سکتا ابا سعودی میں ہے تو رات کے مارا تو نہیں کھائیں گے, اب سال بھر کے بعد آ کے اب کوئی پبلک تو ایسا پورا نوٹ پیڈ لکھ کے رہنے لگتی, تمہارا بچہ جو ہے وہ پہلا تاریخ کو یہ شرارت کرا تھا, وہ ڈیٹ کو یہ کرا تھا, کوئی بھی نہیں لکھتے. تو ایسا نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس جب ہم واپس جائیں گے تو اللہ تعالیٰ بولیں کہ واپس آنا نہیں ہے ہمارے پاس, کیا لوٹنا نہیں ہے ہمارے پاس, لوٹنا ہے. پھر کس ہستی کے پاس لوٹنا ہے جس کو پھرا نہیں سکتے, ابا کو تو پھرا دے سکتے. کیا کہا تھے بیٹے, ابا مسجد میں بیٹھا تھا, ابا ایسی عبادت کر رہے میرا بیٹا پیارا بیٹا اچھا رہے, ابا خوش ہو سکتے, ابا کو پھرا دے سکتے, لیکن کیا اللہ تعالیٰ کو نوز بلا ہم پھرا سکتے؟ عالم معافی صدور ہے, زیادہ ہوشیاری کرے, خالی ایسا ویڈیو کا بٹن نہ دبایا دیکھے پورا ممبرا کی تصویر آ جاتی, کہاں پہ کیا کیا کر رہے تھے, ڈیٹ کے ساتھ ٹائم کے ساتھ نینو سیکنڈ کے ساتھ سب سامنے آ جاتی اس سے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ یہ سوال کرے. پھر اس کے علاوہ جو ہے پھر اللہ تعالیٰ ایک جگہ پہ زندگی کی مثال دی اللہ تعالیٰ کہ یہ زندگی کیا ہے, کہا ایلمو انم الحیات دنیا, خوب جان لو اچھی طرح سمجھ لو کہ حیات دنیا کیا ہے, زندگی کیا ہے. کہا کہ لعبوں و لہ, کھیل کود. آپ دیکھیے چھوٹا بچہ رہتا, چھوٹے بچے کو جو ہے آپ ایک تین سال کا بچہ ہے اس کو ایک ریڈ کلر کا جو ہے کلر مار کے بال دے دیجیے ہاتھ میں, کھیلتے رہتا خوب مزہ کرتے رہتا اسے,
वो खींच के अगर आप एक 10 करोड़ की अंगूठी जो उसको हीरे की अंगूठी रोना शुरू कर देता, महल वालों को बुला लेता, महल वाले होते कहीं को सता रहे मेरे बच्चे को, नको जुल्म करा, अरे नहीं भाई मैं उससे 10 रुपए का बाल खींच के 10 करोड़ की अंगूठी दे रहा हूँ, बता मर गया मेरा बाल, बोले क्यों नहीं, वो बाल को खींचते रहता उसके लिए वो बहुत बड़ी दौलत। फिर बच्चा जो है लहब की जब कैफियत में आता तो जब 10-11 साल के रहते या उससे छोटे रहते, 3 साल के ऊपर से लेके 10-11 साल की उम्र तक बैट बॉल और जो है फुटबॉल और साइकिल और मुख्तलिफ चीज़ें, आप जरा बैट बॉल बच्चे से खींचो ऐसा रोना शुरू कर देता, महल्ले को जो है वो कर देता, भूख हड़ताल कर देता, ऐसा महसूस होता उसकी बहुत बड़ी दौलत खींच लिए। आजकल तो खैर ये बैट बॉल चले गया, वो खाली स्क्रीन आ गया, उंगली आ गई, यूँ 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 घर में बैठे हुए रह रहे ऐसा, बस नतीजा क्या हो रहा, नतीजा ये हो रहा कि पेट निकल जाता, आंखों पे मोटी ऐनक आ जाती और माइंड जो है पूरा मैकेनिकल हो जाता। खाना खाओ बोलो, यूँ यूँ, अरे क्या कर रहे बेटे, खाना खाना, हाँ अरे अरे याद आया याद आया, तो मेमोरी लॉस हो जा रहा, हर चीज़ हो जा रही, वो स्क्रीन आ गया, वो स्क्रीन का खींच लो वो रोना शुरू कर दे रहे। फिर उसके बाद अल्लाह ताला बोले वह जीनतुन, टीनेज में जब आ जाती, टीनेज के अंदर जो है अपने आप को बनाना संवारना, एक ऐना बसने होता दूसरे ऐने के सामने तीसरे ऐने के सामने, फिर इसके अलावा कौन सा शर्ट पहना मैं, कौन से ब्रांड का है, शूज कौन सा पहना, क्या करा, अपने आप को खूब संवारते, जीनत का फेज होता। फिर उसके बाद जो फेज है उसके अंदर जो है इंसान का मामला ये कि वतफाखुरुम बैनकुम, फखर की कैफियत, जरा जो है 21 ईयर्स वगैरह क्रॉस कर दिए जो है उसके बाद का जो है, हम उमरा में ऐसे रहते थे, हम चले तो लोग ऐसा करते थे ये करते थे, अपने आप शेख ही बगाड़ना, आप लोगों के पास क्या वर्ड यूज़ करते नहीं मालूम, लेकिन शेख ही बगाड़ना, अपने आप को जो है ये बोलना कि मैं ऐसा था वैसा था, हम निकले तो लीडर थे फला थे, अपने आप को जो है बड़ी चीज़ बताना। फिर अब उसके बाद आखिरी जो जिंदगी का फेज है, होना तो ये चाहिए कि बड़े मियाँ जो है अब आखिरत की तैयारी करते, खबर की तैयारी करते, लेकिन नहीं, वह थका सुरुम फिल अम्बाली वाल औलाद, और माल होना और औलाद होना, आजकल नंबर ऑफ चिल्ड्रन नहीं, ज़्यादा नहीं, 2-3-4 मगर, एक अमेरिका, एक लंदन, एक खतर, एक सऊदी, दिरहम दीनार पाउंड्स और डॉलर्स भेजते रहना, अकाउंट बढ़ते रहना, अरे आखिरत, अरे आखिरत बाद में जी, पहले बैंक अकाउंट बढ़ना हो रहा हूँ मैं तो, और तो अल्लाह ताला बोले ये तमाम जिंदगी को समझा के बोले कि इसकी मिसाल कैसी है, कि इसकी मिसाल ऐसी है जैसे जो है एक और एक जगह पर कहा गया कि जैसा बारिश होती है और उससे खेती उगती है, और उस खेती से होता क्या है कि काश्तकार खुश हो जाता है उससे, लेकिन वही खेती जो है भुस बन जाती है। और फिर कहा गया वमल हया तो दुनिया इल्ला मताउ, को दुनिया की जिंदगी धोखे की टट्टी के सिवा कुछ नहीं है। अगर आप कभी ट्रैवल कर रहे हो दूर देखे तो आपको पानी नजर आता, आप नजदीक पहुंचते तो समझ में आता कि पानी नहीं था बल्कि जो है सनरेज थे जिन्होंने क्या किया, ऐसा मंजर पेश किया कि पानी नजर आ रहा था वहां पर। तो नजर का धोखा इसे कहते हैं, ओएसिस कहते हैं इसको, जो है मिराज कहते हैं। तो ये होता है कि जिंदगी में ऐसा महसूस होता बाबा बाबा बा, क्या मोबाइल फोन है यार, मेरे पास आ गया तो क्या रहेगा ने, वाकई अब भूख हड़ताल कर रहे हैं, घर वालों रो रहे हैं पला रहे हैं, घर वाले क्या करें, बड़ी मजबूरी से दिला दिए लेके, पहले दिन लाते पूरे महल वालों को देखे देखे, लेकिन दूसरा दिन तीसरा दिन चौथा दिन उसके बाद उन्हें लग गया कचरा में फेंक दिया, अरे यार वही मोबाइल फोन है ना, हो रोक पला के लिए देने, हो क्या बता, ना यार बहुत यूज कर लिया बस हो गया फेंक दिया। तो ये दुनिया की जिंदगी का मामला ऐसी है कि 4 दिन चीज़ अच्छी दिखती उसके बाद फेंक देते, उसके मुकाबले में आखिरत जो है जो चीज़ है वो बाकी रहने वाली है। तो ये जो है थोड़ी सी दुनिया की हैसियत अल्लाह ताला ने हमको बताई। अब उसके बाद जो है मैं और आप देखें कि जो सूरह मुल्क की आयत मैंने आपके सामने पढ़ी कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, कि अल्लाह ताला ने जिंदगी को बनाया मौत को बनाया, क्यों बनाया, रीज़न क्या है, तो कहा गया कि लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, अल्लाह ताला देखना ये चाहता है कि तुम में सब में अच्छा अमल कौन करता है, जो है हम में से बेस्ट परफॉर्मर कौन रहता है। अभी ऐलान किया गया कि बेस्ट परफॉर्मेंस का अवार्ड दिया जाएगा, इसका दिया जाएगा, उसका दिया जाएगा, अल्लाह ताला भी यही कहता है। अल्लाह ताला कहता है कि 3 डेज कैंप नहीं बल्कि पूरी जिंदगी का जो कैंप जो है तुम इस दुनिया में लगाए हुए हो उसके जाने के बाद बेस्ट परफॉर्मर अवार्ड, बेस्ट कैरेक्टर अवार्ड, बेस्ट बिहेवियर अवार्ड, मुख्तलिफ अवार्ड जो है वहां पर दिए जाएंगे, और वो अवार्ड जो होंगे वो बाकी रहेंगे। यहाँ के अवार्ड्स हो सकता है कि आज रहें कल खत्म हो जाए, लेकिन वहां के अवार्ड्स बाकी रहने वाले हैं। फिर जो है जो बात अब हमारे भाई ने शुरू में जब मैंने क्वेश्चन किया तो आपने कहा कि
इबादत के लिए पैदा किया अल्लाह ताला ने. तो वही बात जो है कुरान मजीद ने कहा, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, नहीं पैदा किया अल्लाह ताला ने किसी और चीज के लिए मगर मेरी इबादत के लिए. हम तमाम को अल्लाह ताला ने क्यों पैदा किया है? अल्लाह की इबादत के लिए. तो अल्लाह की इबादत के लिए हमको पैदा किया है. ये फिर अपन स्कूल को कहीं गुजारे? अपन तो मस्जिद में पढ़े आना था, नहीं अपन तो जंगल में चले आना था. अच्छा मुसलमान में तो जंगल में जाके बैठ के अल्लाह अल्लाह तस्बीह पढ़ना करना क्या प्यारा है भाई. दुनिया वनिया अच्छी, मार्केट तू तो है अस्तगफिरुल्लाह, मेरे को मार्केट कुछ भी नहीं. कितना अच्छा मुसलमान है ने? पक्का सही है गलत? एग्री, दीन दुनिया साथ में चल रहा. अरे यार दुनियादारी की बात कर रहे हैं आप, आखिरत की बात बोले तो कहना तस्बीह ले लेकर बैठ जाना. अल्लाह अल्लाह बी ए बच्चे वाले भूख से मर रहे हैं हम. अरे तस्बीह पढ़ो, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते रहो. ये क्या दुनिया की बात कर रहे हैं? पक्का मुसलमान है? नहीं क्या मुसलमान है जो वाकई इसका ईमान है? नहीं. दूसरों के नहीं देखिए आप, सब में अच्छा क्रिश्चियन किसको बोलते मालूम? फादर बन जाता. अब शादी फादर, अब वो अलग बात है कि अब वो दूसरे तरीके क्या रहते नहीं मालूम, लेकिन फादर. दूसरों में देखिए सन्यासी, सब छोड़ छाड़ के लोटा पकड़ लेते, मग पकड़ लेते, बस जंगल में निकल गए. क्या धार्मिक आदमी है भाई, वाकई क्या धर्म वाला है. तो ये उनके पास चलता, लेकिन इस्लाम ने कहा अगर तुमको जो है दीनदार बनना है तो अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह की बंदगी करो. बंदगी के अंदर क्या है? जिंदगी जो गुजार रहे वो पूरी जिंदगी के अंदर उस रब्बे कायनात के अहकाम के मुताबिक जिंदगी गुजारना, वो जो है कहा कि ये बंदगी है, ये अल्लाह ताला की जो है बंदगी है. और एक बात याद रखें, एक हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, तीन सहाबा बोले कि अल्लाह के नबी कितने ने नेक है, हमारा क्या मुकाबला उनसे, हमारा कंपैरिजन है क्या, कितनी जबरदस्त इबादत करते ये करते. तो उल्लाह बोले, एक बोले मैं कभी जिंदगी में शादी नहीं करूंगा, दूसरे साहबी बोले मैं हमेशा रोजाना दिन में जो है रोजा रखूंगा, तीसरे साहबी बोले मैं जो है कभी रात में नहीं सोऊंगा, मैं रोजाना तहज्जुद पढ़ूंगा. तब अल्लाह के नबी कितनी तारीफ करना था उन लोगों की, वाह देखिए मेरे साहबा को कितनी जबरदस्त जो है हंसमें खा लिए, क्या बोल रहे हैं देखो शादी नहीं करूंगा, बोल रहे हैं कि रोज रोजे रखूंगा, एक बोल रहे हैं कि मैं रोज तहज्जुद पढ़ूंगा, कभी नहीं सोऊंगा. तारीफ करे होंगे नहीं, लोग इनकरेज करे होंगे, नहीं ऐसी करो, सब लोग ऐसी करो, बोले बोले होंगे नहीं बोले होंगे? नहीं बोले अल्लाह के नबी सल्लम. बल्कि आपके हाथ में रुखा आता ना, आप लोगों को उर्दू आती अरबी आती नहीं आती नहीं मालूम, लेकिन उस पर लिखा आ रहा था अन निकाह मिन सुन्नती फमन रजिब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी. निकाह मेरी सुन्नत है, अल्लाह के नबी सल्लम की सुन्नत है, जो इससे मुंह मोड़े जो इससे इनकार करे वो हम में से नहीं बोले. निकाह नहीं करने वाला पक्का मुसलमान नहीं है. फादर बनने वाला मुसलमानों में फादर बनने वाला, उसकी वैल्यूएशन नहीं है मुसलमानों में. क्या बोलते मालूम, वहां पे तो वाह फादर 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 बोल के इज्जत करते होंगे, यहाँ पे भाई ना शादी नहीं कर लेते, अरे कैसे आ रहा हूँ, जिम्मेदारी नहीं उठाते रहो, इरेस्पॉन्सिबल है, इस्लाम में इरेस्पॉन्सिबल है. क्यों? अगर वो शादी नहीं करेगा तो औलाद नहीं होगी, औलाद नहीं होगी तो फिर आगे फ्यूचर में मुसलमान कहाँ से आएंगे. तो रिस्पॉन्सिबिलिटी इस्लाम में लेने के लिए जो है कहा गया कि शादी की जाए. और फिर उसके अलावा अल्लाह के ने कहा कि मैं रोजे रखता भी हूँ रोजे छोड़ता भी हूँ. मतलब ये है कि तुम बहुत ज्यादा अपने आप पे बोझ मत डालो, जितनी आसानी से अल्लाह की बंदगी कर सकते हो करो, नवाफिल के अंदर जितनी आसानी से हम कर सकते हैं करें. महीना महीना रोजे रहते जा रहे हैं और जो है बहुत अपने आप पे बोझ डाल रहे हैं, उससे मना किया गया है. उसी तरीके से जो है तहज्जुद के बारे में कहा कि मैं तहज्जुद पढ़ता भी हूँ कभी सोता भी हूँ. तो जो है ये मामला है कि इस्लाम ने कहा कि जो है बहुत ज्यादा एक चीज के ऊपर वो करने के बजाय जितनी जो है इंसान के अंदर कैपेसिटी अल्लाह ने रखी है उस आसानी के साथ. फिर एक बात याद रखिए कि अगर पूरे मुसलमान मिलके पूरी इंसानियत मिलके अल्लाह ताला की बंदगी करना शुरू कर दे, सब अल्लाह ताला के गुण गाने लगे, तो इससे अल्लाह ताला के मर्तबे का मुकाम क्या होगा, बढ़ेगा या पूरे अगर अल्लाह की बंदगी छोड़ दे तो घटेगा, क्या होगा अल्लाह ताला का पोजीशन, बढ़ेगा या घटेगा? पूरे मुमरा वाले ऐसे मुत्तकी ऐसे नेक ऐसे परहेजगार बन गए तो अल्लाह ताला के पोजीशन में कितना इजाफा होगा? कोई चेंजेस नहीं. हाँ कोई चेंजेस नहीं, कोई चेंजेस नहीं. फिर क्या फायदा हो रहा अपन इबादत कर रहे हैं तो किसका फायदा है? हाँ वेरी गुड, अपना ही फायदा है. अल्लाह ताला ने कहा इन अहसन तुम लिए अनफुसिकुम, अगर तुम कोई अच्छा करोगे तुम्हारी अपनी जात के लिए अच्छा है, अल्लाह का कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है.
पूरे मुमरा वाले नमाज छोड़ दिए, पूरे मुसलमान नमाज छोड़ दिए, तो क्या अल्लाह ताला का पोजीशन घटने वाला है? नहीं, अल्लाह ने एक हुक्म दिया तो पूरे राइट बोले तो खत्म, आंधी तूफान आके पूरे साफ, नई मखलूक बोले तो नई मखलूक आ जा सकती है। अल्लाह ताला का कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। फर्क अगर पड़ने वाला है तो मेरी और आपकी जन्नत बनने वाली है या मेरी और आपकी दोजख का जो है ठिकाना बनने वाला है। अब सवाल ये कि इबादत कैसे की जाए। अल्लाह ताला ने जो है ऐसा नहीं किया कि जो है बस इबादत करो बोल के छोड़ दिए, आखिरत में पहुंचे बस वैसे भी कोई इबादत नहीं करे, नहीं अल्लाह मैं मालूम इसने था अल्लाह मैं कैसा इबादत करना, ऐसा नहीं। अल्लाह ताला ने क्या किया, न सिर्फ ये कि हुक्म दिया कि इबादत करो, बल्कि अल्लाह ताला ने एक बेहतरीन नमूने को साथ में रखा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को जो है सामने पेश किया और आपने बताया कि इबादत कैसी की जाए। मिसाल के तौर पर ये जो हम जो है नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं, ज़कात देते हैं, ये तमाम चीज़ें अल्लाह ताला ने इबादत ही का जो है तरीक़ों के अंदर बताया। तो उसके अंदर जो है नमाज के सिलसिले में कहा अकीमिस सलात अलज़िक्री, नमाज क़ायम करो मेरी याद के लिए। तुम अल्लाह की बंदगी करना चाहते हो, तुम अल्लाह ताला के सामने जो है सजदा रेज़ हो जाओ, उसके सामने ठहर जाओ। और नमाज में क्या करते हैं हम, सरापा अल्लाह का जिक्र है, हम अल्लाहु अकबर से जो है आगाज़ करते हैं, हम उसके अंदर तस्बीहात पढ़ते हैं, अल्लाह की हमद सना करते हैं और सलाम फेरने तक उसकी जो है खूब याद करते हैं। तो नमाज को जो है एक बेहतरीन तरीक़ा बताया गया इबादत का। और आप देखिए जो लोग नमाज की पाबंदी करते हैं, जो लोग नमाज को इस डर से पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला इसका सवाल करेगा, उनके किरदार के अंदर एक नुमाया फ़र्क आता। तो नमाज जो है बहुत अहम इबादत है। उसी तरीके से जो है रोज़े के बारे में ये कहा गया कि लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो। देखिए रोज़े में करते क्या हैं, रूम के अंदर बंद हैं, कोई नहीं देख रहा, बेहतरीन शरबत रखा हुआ है, अरे कोई नहीं देख रहा, जल्दी पीते नहीं पीते, क्यों नहीं पीते, कोई ना देखे लेकिन अल्लाह ताला देख रहा है। यही जो डर है उसी को कहा गया तखवा। तखवा क्या है, इस बात का शऊर कि वो कैमरा ऐसा है जो हमको अंधेरे में भी पकड़ लेता है, हमारे दिल के अंदर के उठने वाले वसवसों को भी जान लेता है, हर चीज को जो है वो पहचानता है। तो वो डर अगर दिल में आ जाए, वो मीटर हमारे अंदर आ जाए, तो वही जो है क्या करता है, इंसान को जो है अच्छाई की तरफ ले जाता है, बुराई से रोकता है, तखवा। फिर उसी तरीके से जो है आप देखिए जन्नतियों की जब भी आप सिफतें पढ़ेंगे कुरान मजीद के अंदर, जहां पर अकामत सला कहा गया वहीं पर इताउज ज़का कहा गया, ज़कात देने वाले। तो जो है ज़कात के अंदर अपने आप को प्यूरीफाई भी करना आता है, उसी तरीके से माल में से ज़कात निकालना। अब ज़कात के सिलसिले में भी आप देखिए जहां पर जो है अल्लाह ताला का हक नमाज है, वहीं पर ज़कात क्या है, बंदों का हक है। अगर आप मुसलमान जो है पूरे मिलकर सही ज़कात निकालें तो होगा क्या, दूसरे मुसलमान उससे प्रॉस्पर होंगे। अब जाहिर बात है अपना पूरे एरिया में सब लोग अच्छे हो जाएं तो वापस प्रॉफिट अपने को ही आता। अगर अपन ज़कात देना छोड़ दें, ज़कात का माल दूसरों को ना दे, एक बच्चा है यतीम है, ज़कात नहीं दे रहे, उसको नहीं पढ़ा रहे, तो नुकसान किसका है, बच्चे का नुकसान नहीं है, क्या होगा नहीं पढ़ के उन्हें जो है डकैत बनेगा। अपन जा रहे हैं ज़बरदस्त दुबई से कमा लेके बैगा ले लेके आके घर में रखते, अच्छा बेटे लाए दुबई से, अब चलो आया आपने को मर्डर करा, सामान लिया चले गया, किसका नुकसान हुआ, अपना खुद का नुकसान हुआ। तो ज़कात जो है अल्लाह ताला बंदों को जो दे बोला वो अपने ही फायदा है उसके अंदर। आप देखिए जितनी भी इबादत है रिटर्न अपने को याद। और फिर उसी तरीके से हज का मामला ले लीजिए आप। हज के बारे में अल्लाह ताला ने कहा कि जिसको इस्तेदार दी है, ऐसा नहीं कहा गरीब है नहीं मालूम वो सब आना हज को, नहीं बोले अल्लाह ताला, अल्लाह ताला बोले तुम्हारे पास कैपेसिटी है तुम हज को आओ, और कैपेसिटी रखने के बाद हज को अगर कोई नहीं आ रहे तो अल्लाह ताला बोले गनी आलमीन, परवाह नहीं है तुम्हारी, जो है तुम आओ मत आओ अल्लाह ताला को परवाह नहीं है। तो ये इंडिया के अंदर एक बेकार का कल्चर है, कब जाना हज को, वो बुट्टे खुसट होके पीठ झुक जाना, हाथ में लकड़ी आ जाना, बाजू से व्हील चेयर पर बिठा के अब साथ जो है तवाफ करा रहे हैं। नहीं वैसा नहीं, बल्कि जवानी की उम्र में जब अल्लाह ताला आपको माल दे तो पहली फुर्सत में उसके घर को जाइए, क्या उससे मोहब्बत नहीं है जिसने हमको सब कुछ दिया है। तो हज भी जो है एक बेहतरीन इबादत है। और फिर इसी तरीके से सिर्फ ऐसा मामला नहीं है कि रोज़ा नमाज हज ज़कात, कोई मिल रहे हैं आपसे बहुत नमाजी है बहुत परहेजगार है, कोई मिले तो हाँ हाँ मिले ठीक है बैठो ला जी शरबत रखो इसके सामने मिलते, अरे धंधे भाई सलाम अलैकुम क्या क्या खतरनाक दिख रहा है ना दिमाग फिरा दिख रहा है इसका, वो इसके बदले में कोई आए आप मिले अस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह खैरियत से आप, मेरा पाँच मिनट को दस मिनट कर देंगे। तो जो है अगर कोई किसी से आप मुस्कुरा के मिले
तो इस्लाम ने कहा कि ये भी सदका है, ये भी नेकी है कि किसी से मुस्कुरा के मिलना, किसी से अच्छे मिलना। सोचिए आप कि किसी के घर पे गए, दरवाजा उन्हें खोला, खोलती परेशान होकर देख रहा उन्हें, आप बोले गलत आगा के क्या आएगी वो, वो इसके बदले में आप किसी के घर पे गए, बेल मारे, दिल खोल के मिल रहा हूं उन्हें, पानी पिलाता हूँ आपको, लेकिन तबीयत बोलती है फिर से मिलना और उससे क्या खुश हुआ फिर से मिल गया क्या हुआ। तो जो है इस्लाम ने कहा ये भी नेकी है किसी से खंदा पेशानी से मिलना, किसी से मुस्कुरा के मिलना, अच्छे से मिलना, ये भी नेकी कहा गया। और कुरान मजीद ने कहा कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कह दो कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना, यानी कि मेरे तमाम जो एक्ट्स हैं ये तमाम क्या है, किसके लिए है, मैं किसी से खुश होके भी मिलूंगा तो अल्लाह के लिए, मैं नमाज भी पढ़ूंगा तो अल्लाह के लिए। तो इसी को शायर ने कहा मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी, मैं इसीलिए जो है मुसलमान हूँ, मैं नमाज पढ़ता हूँ तो इसलिए कि मैं मुसलमान हूँ, मैं जो है कोई और काम करता हूँ इसलिए कि मैं मुसलमान हूँ, तो मेरा जीना मरना, मेरा उठना बैठना इसलिए होगा कि अल्लाह खुश हो जाए। तो इसी के लिए जो है अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम जो भी अल्लाह की राह में खर्च करो उसके लिए तुमको अजर दिया जाएगा, यहां तक कि अगर तुम अपने बीवी के मुंह में एक निवाला भी डालते हो तो कहा ये भी सदका है, ये भी नेकी है। अपन खिला के बोल रहे हैं अरे ये तो जो वेस्ट जा रहा चुप खा मखा चलेगा, नहीं, कहा कि ये भी नेकी है, ये भी सदका है, इसको भी जो अजर दिया जाएगा, इसका भी अजर मिलने वाला है। फिर जो है आप देखिए कि इस अभी जो हमारे सामने सूरह तीन का जो बात आई थी उसी के अंदर जो है एक चीज कही गई सुम्मा रददनाहु असफल सافلین, तो थोड़ा सा आप इसके लिए जो है, अब चूंकि वक्त नहीं है मेरे पास, तो आप फिरौन का कैरेक्टर जरूर पढ़िए, आप हारून का कैरेक्टर पढ़िए। हारून के पास अल्लाह ताला ने सब में वर्ल्ड का रिचेस्ट था, लेकिन क्या करा, अपने लिए दौलत को रख लिया, किसी को नहीं देता हूं मैं, तो अल्लाह ताला क्या करे जमीन में धसा दिया उसको, सेल्फिश है नंबर एक का, उसको जमीन के अंदर, खजाने बहुत पसंद है लेके जा, खजाने के साथ अंदर जा, खजानों के साथ जो है अंदर धसा दिया अल्लाह ताला। उसके मुकाबले में अल्लाह ताला ने बहुत लोगों को, बहुत जो अल्लाह की बंदगी इन्होंने की है उनको बहुत पसंद किया है। आप देखिए छोटे सा बच्चा है, वो बच्चा जो है देखता है कि उनके बाप जो है बुतों को बना रहे हैं, लेकिन उन्हें गौर करे अरे ये बुतों अपन फाइट मारे तो भी उन्हें हिल रहा नहीं, उसको तोड़े तो भी कुछ भी नहीं कर रहा, फिर देख रहे हैं अरे ये खुदा है क्या, वो खुदा है क्या, समझ में आ गया ये कोई खुदा नहीं है। तो उस मौके पर जो है पुकार उठते हैं कि इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फतर समावाती वल अर्ध हनीफ़ वमा अना मिनल मुश्रिकीन, मैं हर किस जो शिर्क करने वालों में से नहीं हूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोटे बच्चे रहने से इबादत अल्लाह की, अपन ये नहीं करना जो है अरे अब भी कहाँ करते हैं इबादत, जरा बुढ़े हो जान दो, बाला सफ़ेद हो जान दो, उसके बाद जाके मस्जिद पकड़ दो, नहीं। आप देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी छोटे बच्चे थे जब से अल्लाह की इबादत करते हैं इंतकाल तक, उसी तरीके से आप बोलेंगे अरे भाई मैं तो यंगस्टर हूँ, और यंगस्टर रहे पर क्या होता, शैतान कब ज्यादा भटका था, बुढ़े हो गए नौजवान रहे होकर, नौजवान रहे होकर फोन करके बोले अरे आजा मैं जल्दी सिलफट आ जा फोरी आओ, तो फोर्थ गियर में डाले भगा के आ सकते, 90 इयर्स के हो गए अरे भागा मैं जल्दी भाग के, भगा के आऊ यहाँ पे चार लोग उठाए तो आ सकता हूँ, चार लोग बिठाए तो बैठ सकता हूँ। तो नौजवानी की उम्र, आप देखिए बेहतरीन किरदार अगर आपको पढ़ना है यूसुफ अलैहिस्सलाम का किरदार पढ़िए, कि एक औरत जो है दरवाजा बंद कर लेती और बोलती आ जाओ बुराई करने के लिए, नहीं मैं अल्लाह से डरता हूँ, अल्लाह ताला से मैं डरता हूँ। नौजवानी के अंदर अपने किरदार को मजबूत तरीके से अल्लाह की बंदगी में गुजारना, इसीलिए कल क़यामत में कोई साया नहीं होगा सिवाय अर्श के साये के, उसमें जो है उस नौजवान को भी रखा जाएगा जिसने अपनी जवानी को पाकीज़गी से गुजारा। एक लड़की बोल रही के इधर ना अस्तग़फिरुल्लाह मेरा किरदार, मैं एक मुसलमान हूँ, एक जो है बेहाई बेशर्मी की चीज रखी हुई है, नहीं मैं नहीं देख सकता, क्यों, क्योंकि मुझे मेरी जवानी को बचा के रखना, तो अपनी नौजवानी को बचाना पाकीज़गी से यूसुफ अलैहिस्सलाम का किरदार पढ़िए। इसी तरीके से आप जो है किसी बेहतरीन इंसान की जिंदगी को जो है आप समझना चाहते हो तो कुरान मजीद ने कहा लखत काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए बेहतरीन रोल मॉडल कोई हो सकता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तुम्हारे लिए बेहतरीन रोल मॉडल। आप देखना चाहते हो कि एक अच्छा जो है स्टूडेंट कैसा होता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखिए, एक अच्छे फादर कैसे हो सकते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखिए, एक बेहतरीन भाई कैसे हो सकते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखिए, जितने जिंदगी के आप रोल्स को देखना चाहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखिए, मुकम्मल आपको जो है ना एक कंप्लीट मॉडल आपको नजर आएगा, जो है जबरदस्त अखलाक के आला नमूने पर आप पाएंगे। एक जो है वाकया सुनाते हुए मैं अपनी बात को खत्म करूं कि
एक नौजवान जो है जिसको बहुत लग्जरीज में उनको पाला गया, उनके माँ बाप ने पाला और इतना जबरदस्त अंदाज में पाला कि अरब का सब में रिचेस्ट जो है वो नौजवान, बेहतरीन किस्म का अरब का सब में महंगा कपड़ा पहनने वाला और ऐसा परफ्यूम लगाने वाला अरब के अंदर कि अगर किसी गली से गुजर जाए तो लोग कहें कि मुसअब बिन उमैर गुजरे। तो वो नाज़ो नौम में पला हुआ नौजवान जब उसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बंदगी की तरफ दावत दी तो घर वालों को जैसे ही मालूम हुआ पूरी मोहब्बत नफरत में बदल गई। अब उसको जो है लाए, चेनों में बांध दिए, उसको मारे, उसको तोड़े, हर तरीके से जो है कोशिश करे, नहीं, वो उन्हें बोला कि नहीं, मैं उस अल्लाह की बंदगी करूंगा, अब मैं उस बंदगी से बाज नहीं आऊंगा। तो उन्होंने आखिरी चाल क्या चली, कहा कि ये जो कपड़े जो है वो हम तुमको दिए हैं, लाओ ये कपड़े दे दो। तो वो नौजवान जो अरब का सब में महंगा कपड़ा पहनता था, और खास बात ये थी एक बार पहने वाले से जिंदगी में सेकंड टाइम उसका जो है बारी नहीं आती थी वो कपड़े की, एक बार पहन के उतार दिया तो फेंक दिया, खत्म। तो वो नौजवान टाट, आप लोग क्या बोलते हैं उसको, बोरा जो होता है जिसमें जो है आप सामान डालते हैं या चावल डालते हैं, वो बोरिया जो है लेता है और पहन लेता है, और सीने के लिए उसके पास कोई चीज नहीं होती, बबूल के कांटे जो है अपने आप पे लगा लेता है। और ऐसी कसमपुरसी की हालत कि एक मौके पर सहाबा इकराम ठहरे हुए हैं और मुसअब बिन उमैर गुजर रहे हैं, तो वो देखकर शर्मा कर जो है अपने चेहरे को मोड़ लेते हैं, क्यों, क्योंकि वो देख नहीं सकती वैसी हालत में, सुनने महंगा कपड़ा पहनने वाले की वो हालत। अल्लाह के नबी मुस्कुराते हैं और कहते हैं ये तुम्हें पता है ये कौन है, ये वही नौजवान है जो सुन में नाज़ो नौम में पला हुआ था लेकिन आज अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में इसकी ये हालत हुई। वो मुसअब बिन उमैर जब मदीना जाते हैं तो अल्लाह ताला का दीन इतनी मेहनत से फैलाते हैं कि एक साल के अंदर 72 लोगों को इस्लाम कबूल कराकर अल्लाह के नबी उनकी खिदमत में लाते हैं। और जब जंगे उहद में जाते हैं तो जंगे बदर में भी उन्होंने हिस्सा लिया, जंगे उहद के अंदर जब जो है उस परचम को थामते हैं हाथ में तो एक हाथ जो है लोग काट देते हैं तो परचम को फौरी लेफ्ट हैंड में ले लेते हैं, लेफ्ट हैंड काट दिया जाता है तो बीच में पकड़ लेते हैं, मारने वाला जो है ऐसा वार करता है कि आर पार हो जाता है। उसके बाद जब उनको खबर में लिटाया जाता है तो सर पर अगर कफन को रखे तो पैर खुल जाते हैं, पैर पर रखे तो सर खुल जाता है। अल्लाह के नबी कहते हैं कि सर पर जो है कफन को डाल दो, पैर पे पत्तों को डाल दो। कौन है जो है अरब का सब में महंगा कपड़ा पहनने वाला, उसको कंप्लीट कफन भी मैसर नहीं आया, लेकिन आप सोचिए कल खियामत में मैं और आप देखेंगे कि मुसअब बिन उमैर का क्या जबरदस्त पोजीशन होगा, क्या टॉप पर जो है इनका पोजीशन होगा, क्यों, अल्लाह की बंदगी, उन्होंने जवानी के अंदर अपनी जान देने तक के जो है जब तक पूरी बंदगी करते रहे। अब मैं और आप सोचे नहीं मुसअब बिन उमैर तो वो करे लेकिन उन्होंने जो कपड़े उतार के फेंके मैं और आप वही कपड़ों को पकड़ ले, उन्होंने जो परफ्यूम फेंक दिया मैं और आप उसी परफ्यूम में मर मिटे, तो आप सोचिए कल क़यामत में मेरा और आपका क्या मुकाम होगा। तो जो है जरूरत इस बात की है कि मैं और आप अपनी तख्लीक पर गौर करें, हम सोचें कि क्यों अल्लाह ने हमको इस दुनिया में भेजा है, मकसद क्या है। तो अगर हम मकसद को समझ जाएं तो इंशाल्लाह हमारी सुबह और शाम, इंशाल्लाह हमारा उठना और बैठना, इंशाल्लाह हमारा लोगों से मिलना जुलना, हर चीज क्या हो जाएगा, उसके अंदर नीयत बदल जाएगी। अब स्कूल को भी जाएंगे तो इस नीयत से जाएंगे कि मैं हलाल कमाऊंगा, इस नीयत से जाएंगे कि मैं अच्छा कमाऊंगा, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए जो है पैसे को लगाऊंगा, मैं जो है माँ बाप को देखूंगा तो इस नीयत से देखूंगा कि इनको देखना भी हज का सवाब है। तो देखने का अंदाज, सोचने का अंदाज बदल जाएगा, और जब सोचने का अंदाज बदल जाता है तो कुरान ने कहा कि यही इबादत है, और जब इबादत जो है बंदा हर काम अल्लाह की मर्जी के मुताबिक करता है तो अल्लाह ताला उसको कामयाब करता है, और कामयाब कैसे करता है, जब वो जन्नत में आता रहता है तो अल्लाह ताला कहता है या अय्यतुन नफ्सुल मुतमईना, इत्मीनान पाने वाली रूह, इर्जीला रब्बिकि राज़ियतन मर्ज़िया, लौट चल अपने रब की तरफ इस तरह कि तू रब से राजी, रब तुझ से राजी, फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, दाखिल हो जा मेरी जन्नत में मेरे बंदों के साथ। कब होगा, कब सुनेंगे ये, जब हमारी जिंदगी उस रब्बे कायनात के मुताबिक जो है उसकी मर्ज़ी के मुताबिक।